السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أشهد أن محمد رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الصلاة. لا حول ولا قوة إلا بالله. حي على الفلاح. لا حول ولا قوة. لا حول ولا قوة إلا بالله. لا إله إلا الله. اللهم صل على محمد وعلى كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك كما باركت على ابراهيم آتي محمد الوسيلة والفضيلة للذي ودع. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفر ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا
yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti'i Allah wa rasulahu faqad faza fawzan azima. Amma ba'd, fa inna khairal hadisi kitabullah wa khairal hadyi hadyi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharral umuri muhdatsatuha wa kullu muhdatsatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin finnar. فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه بسم الله الرحمن الرحيم. قال الله تبارك وتعالى قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون. ہر قسم کی تعریف بڑائی اور بزرگی حمد و ثنا کبریائی اللہ تبارک و تعالیٰ کے لیے ہیں جس نے ہمیں اور آپ کو ہم سب کو اس دنیا کے اندر پیدا فرما کر اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہماری زندگی کی ہر لمحات میں بڑی رہنمائی کی ہے اور مدد کی ہے. بے شبہ درود و سلام کا تحفہ نازل ہوں تاجدار مدنی احمد مصطفیٰ سید الانبیاء سر تاج رسول محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ذات گرامی پر جن کو اللہ تبارک و تعالی نے اس دنیا کے اندر پوری انسانیت کے لیے پیغمبر رہبر اور ہدایت کا سر چشمہ بنا کر کے مبعوث فرمایا ہے. اللہ تبارک و تعالی کا اس کے اوپر بے انتہا رحم و کرم ہوں اور رحمتیں نازل ہوں. میرے اسلامی بھائیوں اور ساتھیوں, آج کے اس خطبہ جمعہ کے اندر آمد رمضان اور اس کی چیدہ چیدہ تیاریاں, اس مناسبت سے ہم کچھ باتیں انشاءاللہ گوشے گزار کرنے کی کوشش کریں گے. اللہ رب العالمین سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہم سب کو جو باتیں کہی جائیں گی اس کو پوری انہماک کے ساتھ اور پوری توجہ کے ساتھ پورے غور اور تدبر کے ساتھ سننے اور اس کے اوپر عمل کرنے کی توفیق نصیب عطا فرما. آمین تقبل یا رب العالمین. اسلامی بھائیوں, عزیز بچوں اور خواتین, اللہ تبارک و تعالی کا ایک بار پھر سے بہت بڑا احسان اور کرم ہے پورے جہان والوں کے لیے, اور جو بھی اس زمین پر زندہ اور تابندہ موجود ہیں ان تمام احباب کے لیے کہ وہ ایک بار ہم پر پھر سے اپنی تمام رحمتوں کے ساتھ, سعادتوں اور برکتوں کے ساتھ, اور اپنی تمام انعامات کے ساتھ پھر سے ایک ایسا مہینہ عطا کرنے والا ہے جو پورے سال بھر میں اس مہینے کو باس کہا گیا ہے, سردار کہا گیا ہے, جس کو ہم رمضان المبارک کہتے ہیں. یہ سعادت والا مہینہ یقیناً زمین سے لے کر کے آسمان تک اور پوری انسانیت میں وہ مہینہ آتے ہی ایک عجیب قسم کی انقلاب لوگوں کے اندر برپا ہو جاتا ہے. اور بھلا کیوں نہ ہو, اس کی کئی ساری خصوصیات ہیں, دینی اور دنیاوی کئی سارے فضائل سے لبالب بھرے ہوئے ہیں, تو بھلا ہونا بھی چاہیے. آئیے ہم دیکھتے ہیں مختصر طور پر کہ اس کی آمد کی ہم کیسے تیاری کریں,
उसका हम वेलकम कैसे करें, उसको हम खुश आमदेद कैसे कहें। मेरे भाइयों, ये आम सी बात है, लोगों के अंदर इतनी सी फिक्र होती है, चांद देख दिया, चांद मुबारक, रमज़ान मुबारक, ईद आ गई तो ईद मुबारक, खाली मुबारकों पर चलते रहते हैं। क्या सिर्फ हम मुबारक कहने से मुबारक बन जाएंगे, या कुछ हमें करना भी पड़ेगा? सिर्फ आप मुबारक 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 कहते जाएं तो अल्लाह रब्बुल आलमीन की तरफ से जो चीज़ें हैं, आप मुबारक कहें या ना कहें, वो तो मुबारक ही है। रमज़ानुल मुबारक है, कोई शक नहीं। हम कहें फिर भी मुबारक है, ना कहें फिर भी वो मुबारक है, उसमें कोई शक नहीं। मुबारक के मतलब क्या? बरकत, सआदत, इनाम वाला, रहमतों वाला, फयूज़ और बरकात वाला, तमाम चीज़ों से वो बिल्कुल भरा हुआ है जी। लेकिन उससे आगे बढ़ कर के हमें क्या करना चाहिए? उससे आगे बढ़ना है जी। और रमज़ानुल मुबारक का महीना आने से पहले पहले, उसकी आमद से पहले, अल्लाहु अकबर, बस यूँ समझिए कि कुल मिला कर के एक हफ्ता बचे हुए हैं, हफ्ता 10 दिन बचे हुए हैं, उसकी फिक्र, उसकी जुस्तजू और उसके लिए हमारा प्लान, उसके लिए हमारे बहुत सारे ऐसे वसूल के ऊपर मरतब, ये सारी चीज़ें होनी चाहिए। इस्लामी भाइयों, यकीनन अल्लाह तबारक व तआला ने हमारे लिए वो एक महीना जो साल भर में, आप यूं समझिए कि 2 साल तो ऐसी गुमसुम में गुजर गया, 2 साल रमज़ानुल मुबारक का वो महीना जो बिल्कुल गुमसुम के अंदर गुजर गया। लोग अपने रूम में, मस्जिद में हैं तो चंद अफराद के ऊपर मुश्तमिल, ऑफिसों में, घरों में, मस्जिद के कोने में, मस्जिदें वीरान थीं। लेकिन वो दौर को याद कीजिए, वो लम्हात को याद कीजिए, और उन चीज़ों को याद करने के बाद ये अपने दिल के अंदर तकवा पैदा कीजिए कि अल्लाह तबारक व तआला ने आपको जिंदा रखा, आपके माल को भी सलामत रखा, आपकी जान को भी सलामत बख्शी, आपके अहलो आयाल को भी बाहयात रखा। एक बार फिर से उसकी आमद की इस बिना पर पूरे जोश और खरोश के साथ अपने अंदर ये वलवला, ये फिक्र पैदा करें कि हम सब मिल करके, हम सब ये तहैया करके, हम सब ये अपने दिलों के अंदर पूरे इन्हमाक और जुस्तजू को पैदा करके, पूरे परिवार के साथ, पूरी फैमिली के साथ, पूरे कबाइल और पूरे कुंबे के साथ, हम फिर से अल्लाह तबारक व ताला को बड़ी ही अजीम ढंग से, बड़े ही बेहतरीन उमंग से हम अल्लाह रब्बुल आलमीन को याद करेंगे। मेरे भाइयों, तो उससे पहले कुछ दस्तूर बनाइए, दस्तूर अमल बनाइए। कैसे दस्तूर? उसको मरतब करना पड़ेगा, उसको तरतीब देना पड़ेगा। बगैर तरतीब के कोई अमल पूरे वसूलों के साथ हम उसको अदा नहीं कर सकते हैं, इसलिए तरतीब देना पड़ेगा। और तरतीब रमज़ानुल मुबारक के आने से पहले पहले आप पूरा तरतीब दे दें, अपना प्लान बना लीजिए। सहाबा, सहाबे किराम, अल्लाहु अकबर, आपको मालूम होगा कि रमज़ानुल मुबारक के 5-6 महीने पहले से उसकी तैयारी करते थे, उसके लिए दुआ करते थे। कौन सी दुआ? अल्लाह तबारक व ताला हमें रमज़ानुल मुबारक का महीना नसीब अता फरमा, ये दुआ करते थे बड़े गिड़गिड़ा करके, जुस्तजू के साथ,
पूरे दिल की उमंगों के साथ दुआ करते थे कि अल्लाह रब्बुल आलमीन वो महीना हमें नसीब अता फरमा, वो महीना के जितने भी इनामात और जितने भी फयूज और बरकात हैं अल्लाह वो तमाम बरकतें हमारे मुकद्दर में नसीब अता फरमा, ये दुआ करते थे। हमें और आपको भी ऐसी तैयारी करनी चाहिए, हमें और आपको भी वो फिक्र होनी चाहिए रमजान महीना आने से पहले पहले कितने सारे ऐसे हैं जो माशाल्लाह मस्जिदों में लगे हुए हैं। मस्जिदों की तैयारी देखें आप, मस्जिदों के रोगन करने, उसको साफ सफाई करने और इसी तरीके से उसके सारे चीजों को बेहतर बनाने लोग फिक्रमंद हैं, कर रहे हैं। अगर इसके अंदर तकवा है, इसके अंदर पूरा खैर है तो अल्लाह रब्बुल आलमीन उसकी इस नेकी को कबूल फरमाएगा। जी, उसकी इस नेकी को कबूल फरमाएगा। क्यों भाई? क्योंकि आम दिनों के बनिस्बत रमजानुल मुबारक का महीना जो होता है बड़ों में, छोटों में, बूढ़ों में, औरतों में, ख्वातीन में, जवानों में, सबके अंदर एक किस्म की तब्दीली आ जाती है, महवे इबादत हो जाते हैं। जी, और इसी तरीके से रमजानुल मुबारक के उन तैयारियों में से यह भी प्लान रखता है कि हम अल्हम्दुलिल्लाह पूरे रमजानुल मुबारक के सबसे पहला प्लान वो ये दुआ करता कि अल्लाह मुझे इस साल तौफीक दे कि पूरे रमजानुल मुबारक का रोजा रखेंगे। मर्द हैं तो बाकायदा पूरे रमजानुल मुबारक के रोजों की दुआ करनी चाहिए। अब औरतों के बहुत सारे मसाइल होते हैं, हम उस मसले के ऊपर नहीं जा सकते, लेकिन आप लोग हम सब अपने दिल से ये तहैया करें कि मौला करीम उस रमजानुल मुबारक जो आने वाला है उसके तमाम रोजों को पूरी तकवे के साथ, पूरी दयानत और अमानत के साथ उसकी एहतमाम करने की तौफीक नसीब अता फरमा। आपके दिल में अल्लाह रब्बुल आलमीन जरूर इस दुआ की बरकत को दिखा देगा और अल्लाह तबारक व तआला आपके दिल में तकवा डाल देगा। आप करके देखिए मेरे भाइयों, ये कीजिए। उसके बाद आप अपने दिल के अंदर यह भी जुस्तजू और फिक्र पैदा करें कि रब्बुल आलमीन कुरान मजीद की बे इंतहा बरकतें हैं, बड़ी अजमत है उसकी, बड़ी अजमत है। उसके एक एक हर्फ पर दस दस नेकियां अल्लाह रब्बुल आलमीन ने रखा है। आप कुरान मजीद को खोलो, कुरान मजीद खोलो और उसको पढ़ने की कोशिश करो। जहां तरावी आपको मिलती है, क्योंकि पूरे रमजानुल मुबारक में, पूरे महीने में तकरीबन इल्ला कद्दर अल्लाह इल्ला माशाअल्लाह बाज ऐसे मसाजिद हैं जहां पर चंद दिनों में कुरान खत्म कर देते हैं, जबकि वो तो गलत है, लेकिन अक्सर मसाजिद में और खुसूसन इस मस्जिद के अंदर, मस्जिद अबू अबैदा बिन जर्राह के अंदर अल्हम्दुलिल्लाह ये वसूल रहा है कि पूरे रमजानुल मुबारक थोड़ा थोड़ा करके, पारा पारा करके पूरे महीना में एक मरतबा कुरानी मजीद को खत्म किया जाता है, दौर किया जाता है, कुरानी मजीद की तिलावत तकमील की जाती है। आप ऐसी जगहों पर जुड़िए, ऐसी जगहों पर अपनी सीट बनाइए, ऐसी जगहों पर अपना मुसल्ला बिछाइए और कोई आए ना आए आप अपना फरीजा समझते हुए कि हम पूरे रमजान अल मुबारक का इंशाल्लाह जहां पर कुरान मजीद की इतनी अजीम तिलावत होती है वहां हम सुनेंगे, उसके ऊपर गौर करेंगे और उसके ऊपर हम अमल करने की कोशिश करेंगे। यह जुस्तजू पैदा कीजिए और अपने प्लान के अंदर यह बात फिक्स कर लीजिए कि इंशाअल्लाहुल अजीम अब से हम नमाज का बिल्कुल तारिक नहीं बनेंगे बल्कि नमाज का हम पाबंद बनेंगे। पाबंदी एक मुसलमान का काम है, एक मुसलमान के ऊपर फर्ज है। 10 साल के बाद उसको मार करके पीट करके, आप तो माशाल्लाह साहिब समझ हैं,
साहिब अकल हैं, अल्लाह रब्बुल आलमीन ने आपके दिलो दिमाग में सारी चीजें रख दी हैं। ये फिक्स करो अपने दिमाग में कि हम इंशाअल्लाह एक भी फर्ज नमाज को नहीं छोड़ेंगे, नहीं नहीं छोड़ेंगे। ये अपने दिल के अंदर बैठाइए, वरना होगा क्या, कितने सारे ऐसे मुसल्ली हैं जिन लोगों के बारे में अल्लाह तबारक व तआला ने ये पैगाम दे दिया है, फवैलुल लिल मुसल्लीन अल्लज़ीनहुम अन सलातिहिम साहून। सारे लोग इस आयत को जानते हैं, अक्सर लोगों को याद है। इसका तर्जमा क्या है पता है? अल्लाहु अकबर, वैल है ऐसे नमाजियों की नमाजी पर, ऐसे मुसल्लियों की नमाज पर वैल है जो सुस्ती के साथ काहिली के साथ आते हैं। अल्लाहु अकबर। मेरे भाइयों सोचिए जरा, जिस महीने की बरकत में अल्लाह तबारक व तआला ने शैतान को मुकय्यद कर दिया है, टाइट कर दिया है, लेकिन फिर भी आप उसी के रास्ते में, उसी के ख्यालात में अगर आप डूबे हुए हैं, तो बताइए ये कितनी बड़ी सोच की और सोचने का कितना बड़ा प्रॉब्लम है हमारे साथ। इस प्रॉब्लम को खत्म कीजिए रमजान के आने से पहले पहले, समझ रहे हैं ना, इस प्रॉब्लम को खत्म कीजिए रमजान के आने से पहले पहले अल्लाह के वास्ते। जी ये प्लान, छोटा छोटा जो चीदा चीदा प्लान है अपने दिमाग में बैठाइए। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया जो सुस्ती के साथ आते हैं, रमजान में सारी सुस्ती को चुस्ती में बदल दीजिए, सारी काहिली को उसको इन जो है निशात में तब्दील कर दीजिए और टाइट हो जाइए। आप अपने दिल में अगर ये चीज बैठा लिए तो यकीनन आप रमजान अल मुबारक के लिए जवान हो जाएंगे। बूढ़ा भी जवान हो जाता है अगर उसके दिल में तकवा है, खौफ है, लिल्लाहियत है। अल्हम्दुलिल्लाह आपका ये तकवा आपको दोनों पैरों पर खड़ा होकर के जवानी का सबूत दे देगा। आप करके तो देखिए, करना पड़ेगा आपको, इस सिलसिले में आगे आपको बढ़ना पड़ेगा। तो एक तो यह है कि हमारी एक भी नमाज छूट ना पाए, एक भी नमाज छूट ना पाए, जमात के साथ, लोगों के साथ, फिल जमा व फिल मसाजिद, मस्जिद के अंदर जमात के साथ, लोगों के साथ आप नमाज पढ़ने की कोशिश कीजिए। इंशाल्लाह अल्लाह आपको तौफीक दे देगा, आपके माल में, आपके जान में, आपके ईमान में, आपके तकवे में अल्लाह रब्बुल आलमीन तौफीक देगा, बरकत देगा। अल्लाह से दुआ कीजिए आप कि अल्लाह हमें सेहतमंद रख दीजिए, हमें हेल्थी नसीब अता फरमा दीजिए। और रमजानुल मुबारक, ए अल्लाह जो मरने वाले लोग भी हैं, तो मैं कहूंगा कि ऐसे लोगों को अल्लाह तो निशात और चुस्ती और बीमारी से, सब बला से, मुसीबत से बचा ले, और कम से कम ये रमजानुल मुबारक उसको नसीब कर दे। क्योंकि रमजान का महीना साल भर में एक बार आता है, एक महीना आता है मेरे भाइयों, उसकी कितनी ज्यादा हमें कदर करनी चाहिए। जी इंसान के लिए कोशिश होनी चाहिए कि हम उसमें से, उन तमाम चीदा चीदा बातों में से एक है दुआ। क्या है दुआ? दुआ, आप मस्जिद में आ गए, रमजान का महीना, अल्लाह रब्बुल आलमीन की तमाम इनामात के साथ इस महीने को बिल्कुल भर दिया है, आप दुआ कीजिए। जितने किस्म की दुआ आपको जायज दुआ है, उन तमाम दुआओं को अपने लिए, माँ बाप के लिए, और इसी तरीके से नाना नानी के लिए, दादा दादी के लिए, पूरे खानदान, पूरे कबीले, पूरे कौम, पूरी मिल्लत के लिए दुआ कीजिए आप। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बयान फरमाया है, अद्दुआ हुवल इबादा। कितने सारे लोग होते हैं देखा जाता, बस एहसान नहीं होना चाहिए, एहसान नहीं होना चाहिए, बस नमाज पढ़ लिया बहुत बड़ा एहसान कर दिया, जुमे की नमाज पढ़ ली बहुत बड़ा एहसान कर दिया, नहीं। अद्दुआ हुवल इबादा, आप दुआ करते हुए इस अंदाज में दुआ आप कीजिए, अल्लाह तबारक व ताला आपकी दिल में एक किस्म की धड़कन पैदा कर देता है। जी खौफ पैदा हो जाएगा। और बाद रिवायतों में आया है कि अद्दुआ मुखुल इबादा, दुआ क्या है? तमाम इबादतों का मगज है, मलाई है। आप दुआ का भी एहतमाम कीजिए, अक्सर दुआ कीजिए आप। बहुत सारे लोग हैं सिर्फ अपने लिए दुआ करते हैं, ऐसा मत कीजिए।
वो दुआ के अंदर अपने मरहूमीन को भी शामिल कीजिए। आपकी दुआ जो कब्र में है उन तक, जो हशर में है उन तक, यानी दुनिया से जो गुजर चुके हैं उन तक आपकी दुआ पहुंचेगी इंशाअल्लाह। आप दुआ कीजिए, एक एक आदमी का नाम ले लेके दुआ कीजिए। जिस माँ बाप ने आपको खिलाया पिलाया, जिस माँ बाप ने अपने खून पसीना को एक कर दिया, ऐसे महीने में उन लोगों का भी नाम मेंशन करके आप दुआ करें। मेरे भाइयों, दुआ में कोई डीजल, कोई पेट्रोल, कोई पैसे खर्चा नहीं होता। आप अल्लाह रब्बुल आलमीन से मांगे और मांगते चले जाएं। अल्लाहु अकबर। इस रमजान अल मुबारक की बरकत आपकी जुबान में अल्लाह अता फरमा देगा। अब दुआ करके देखें आप। इसलिए दुआ का भी एहतमाम कीजिए, कुरान मजीद की पढ़ने का एहतमाम कीजिए। पूरे रमजान अल मुबारक में हम कम से कम एक मर्तबा अपनी जुबान से कुरान मजीद पढ़ने का अज़्म करें अपने दिल में कि अल्लाह मुझे ये इस लायक बना दे ताकि तेरी कुरान अलहम्द से लेकर के वन्नास तक अपनी जुबान से हर्फ बा हर्फ पढ़ सकूं, अदा कर सकूं। इसका अपने दिल में अज़्म पैदा कीजिए। उसकी नेकियों का मैं हिसाब नहीं बता सकता, ये अज़्म पैदा कीजिए। नहीं, अगर आपको पढ़ना नहीं आता है तो आप नमाज तरावी के अंदर शिरकत कीजिए, उसके लिए टाइम शेड्यूल तैयार कर लीजिए। आपको शेड्यूल बनाना पड़ेगा। आप मौली साहब को कहेंगे, क्या मौली साहब, मैं तो इतने दूर में ड्यूटी करता हूं। मौली साहब नहीं समझेगा उस लैंग्वेज को। आपका काम है, करेंगे आप पाएंगे, नहीं करेंगे तो आप महरूम हो जाएंगे। कैसे शेड्यूल बनाएंगे ये आपको तैयार करना है। पेन पेपर उठाइए, रमजान अल मुबारक का तकरीबन 15-20 ऑप्शन ऐसे हैं। आपको सारे एप्लीकेशन के बारे में मालूम, सारे एप्लीकेशन आपके हाथ में हैं, उसमें से एक एप्लीकेशन रमजान की आमद का भी रख लीजिए और उसको पूरा फाइल पूरा पेज पलटिए। अल्हम्दुलिल्लाह वो एप्लीकेशन आप अपनी जिंदगी में नाफिज कीजिए, रमजान की सारी बरकतें आपको मिल जाएंगी। अल्लाह अकबर। और मैं कहूंगा अल्लाह ताला जो भी हमारे भाई दोस्त अहबाब बहनें बच्चे यहां पर पहुंचे हैं, रमजानुल मुबारक के आमद की सारी बरकतें रहमतें अल्लाह तबारक व ताला हम सबको नसीब फरमा। आमीन कहिए, कोताही के साथ नहीं, बुलंद आवाज के साथ। इसमें अल्लाह रब्बुल आलमीन अल्लाह कबूल फरमाएगा। समझ रहे हैं? एक तो यह है दुआ का एहतमाम कि टाइम शेड्यूल तैयार कीजिए आप जी। इसी तरीके से अल्लाह तबारक व ताला ने आपको माल से नवाजा है, माल से जी, माल से नवाजा है, तो उस माल में क्या करना है आपको, उसके लिए पेन पेपर लेके उठ बैठना पड़ेगा। क्या समझते हैं, माल अल्लाह ने दे दिया है तो हमारे बाप की प्रॉपर्टी समझ रहे हैं? वो अल्लाह की अमानत है जो अल्लाह ने आपको रखने दिया, आपको दिया है रखो, अल्लाह ने दिया है आपको रखो, ये अल्लाह की अमानत है। सबको नहीं मिली हुई है, क्यों? अल्लाह रब्बुल आलमीन ने जिसको अमानत हर आदमी को नहीं देता, पता है आपको? अमानतें गांव के सारे लोगों को नहीं मिलती, तुम भी रख लो आधा, तुम भी रख लो आधा, तुम भी रख लो आधा, नहीं। तो अल्लाह रब्बुल आलमीन ने माल और मता से नवाजा है तो ये अमानत है। आप पेन पेपर लेकर के बैठो और रमजानुल मुबारक के आने से पहले पहले अपने शेड्यूल के अंदर उसमें यह भी रखो, नंबर 2, नंबर 3, नंबर 5 जिस नंबर पे रखना है आप उसमें रखो कि रमजानुल मुबारक में हमारे माल के अंदर जकात कितनी है। गोल्ड है तो उसका हिसाब डालिए, प्रॉपर्टी है। मिसाल के तौर पर एक बात बड़ी काबिले गौर है, इस बात के ऊपर तवज्जो चाहूंगा मैं आप लोगों से। एक आदमी है, रहने के लिए घर है आपके पास, करोड़ों रुपए का घर है। कोई मौली साहब नहीं बोलता अब इतने कॉस्टली घर में रहते हैं अब जकात अदा करो, नहीं बोलेगा। आपके करोड़ों रुपए घर रहते हैं, आप अपनी बीवी बच्चे मेहमान कैश अकारीब के लोग आते हैं बैठते हैं, ठीक है माशाल्लाह तबारा करना, ठीक है। लेकिन अगर आपने कोई ऐसी लैंड खरीद करके छोड़ दिया है, किस लिए? 2 साल के बाद
20 लाख की जगह पे 40 लाख बन जाएगा तो बेच देंगे और फिर 40 लाख का दूसरा करेंगे बढ़ाने। अच्छी बात है, आपकी सोच है, पैसे अल्लाह आपको और मजीद नवाजे, कोई प्रॉब्लम नहीं, अल्लाह दिया है। तो उस लैंड के ऊपर इस साल आपको हिसाब करना पड़ेगा। क्या हिसाब करना पड़ेगा? इस साल 30 लाख का पहुंच गया है तो 30 लाख रुपए आप उसको बना करके जो हिसाब बनता है उसमें ज़कात अदा करो जी। तो इस तरीके से जितने भी हैं आप अपने माल के ऊपर ज़कात अदा करने का शेड्यूल बनाओ। हमारे माल में से कितनी ज़कात पेश करनी, मालूम है आपको ये सब बलाएं क्यों आती हैं? इतने बड़े बड़े कोरोना आकर के कितने लोग मर गए पता है आपको? लोग इस्लाम के मानने वाले, कुरान के मानने वाले, हदीस के मानने वाले, पंच वक्ता नमाज पढ़ करके बड़ी लंबी लंबी दुआएं करने वाले, ज़कात की बात आती है तो मैल कुचेल कचरा गंदगी सब अपने हलक में डाल लेते हैं, किसी को देते नहीं हैं। अल्लाह ने ज़कात फर्ज किया है मेरे भाई, जिस तरीके से रमजान के लिए मौली साहब बता रहे हैं उसकी तैयारी करो, फर्ज है साल भर में एक महीना, तो साल भर में एक मर्तबा जकात भी आपके ऊपर अल्लाह ने फर्ज किया है, प्रॉब्लम क्या है? कितने सारे ऐसे लोग बेचारे देखा अपनी आंखों से 40 करोड़ 50 करोड़ 100 करोड़ रख करके मर गए, कभी रुपया जकात नहीं दिए, उसके लिए क्या कहेंगे? अल्लाह रहम करो, बरकत दो, सलामत दो, माफ करो, दुआएं देंगे? ऐसी दुआ कैसे दे सकते बताइए, जो सिर्फ अपना जहन्नम को भरते गए। हरगिज ऐसा नहीं, ज़कात का शेड्यूल तैयार करो, आप मुरत्तब करो, तभी आपके रमजान की बरकतें उसकी सआदतें हासिल होंगी। और जब जब आदमी ज़कात अदा नहीं करता, सदकात पेश नहीं करता, अल्लाह रब्बुल आलमीन, ये बला थोड़ा है जी, इसमें तो ज़्यादा लोग भी नहीं मरे, बड़े बड़े बलाओं का अंबार अल्लाह रब्बुल आलमीन ने रखा है कि जब जब लोग मेरी नफरमानी करेंगे, एराज करेंगे, मेरी इबादतों से, मेरी अहकामात से, मेरे फरामीन के ऊपर लोग उसको चेंजिंग करेंगे, तो आसमान की तरफ से ऐसी ऐसी बलाएं आएंगी कि उसका पैसे लम्हों में और महीनों में खत्म हो जाएंगे। तब वो कहेगा कहां से, अब नेक बनेंगे, अब जकात देंगे, अब हज करेंगे, अब उमरा करेंगे, अल्लाह फिर से दो, जब दिया था तो खाली सेंतने में लग गए और जब अल्लाह ले लिया तो फिर सजदे में गिर गए, ये भी तो बला है ना। तो मेरे भाइयों, अल्लाह तबारक व तआला ने जो मौका हमें दिया है आमदे रमजान से पहले पहले जकात की अदायगी का भी अपने अंदर एक तरतीब दो, एक वसूल बनाओ कि सारे हमारे जो भी माल। और पता है आपको, बहुत सारे लोग जिंदगी में एक दो बार जकात देते हैं, मुझे सब दे दिया मैं, हाँ दे दिया, जकात जिंदगी में एक बार नहीं हर साल, और वो भी रमजान ही में नहीं। किसने कहा आपको रमजान में जकात दो? अगर आपको शाबान ही में जकात का निसाब पहुंच गया तो आपको शाबान में ही दे सकते हैं, प्रॉब्लम कुछ भी नहीं। अगर आपको इसी तरीके से इससे पहले महीने में जकात का निसाब यहां से लेकर वहां तक, जनवरी से लेकर जनवरी तक, या रमजान से लेकर रमजान तक, एक साल होते ही आपके ऊपर फिक्स हो गया खत्म, उसमें चांद देखने की जरूरत नहीं कि चांद देखेंगे तो जकात अदा करेंगे, है चांद देखेंगे तो इस जकात का निसाब डालेंगे, नहीं। कहने का मतलब यह है कि अगर कोई आदमी अपने निसाब में रमजान के महीने में पहुंचता है तो आप उस शेड्यूल के अंदर यह भी रखें आप जी, ये शेड्यूल रखें आप। और इसी तरीके से और एक चीज, अपने शेड्यूल में आप ये भी मुरतब दें, तरतीब दें, अगर आपके पास बड़े बड़े गुनाह हैं, बड़े बड़े गुनाह हैं जी, बड़े बड़े गुनाह हैं, तो उन गुनाहों में क्या करना है आपको, अभी से ब्रेक लगाना है और उससे तौबा करना है, तौबा करना है कि अल्लाह गुनाह कर दिया था, नहीं मालूम था, ए अल्लाह तू मुझे माफ़ फरमा दे, और रमज़ानुल मुबारक से पहले अल्लाह हमारे उन तमाम गुनाहों को धो दे, अब आइंदा ऐसे गुनाह नहीं करूँगा।
तो अल्लाह क्या करेगा, माफ कर देगा इंशाअल्लाह, अल्लाह तबारक व तआला माफ कर देगा। और याद रखिएगा, कभी भी रमजानुल मुबारक में अपनी जुबान से, अपने हाथों से, अपने पैरों से और अपनी सोच से ना किसी को तकलीफ देना है और ना ही किसी के लिए तकलीफ की बाइस बनना है। अक्सर बेशतर क्या होता मालूम है, रोजा रखते हैं, रोजा रखने के बाद लड़ते झगड़ते, मैं रोजे से हूं तुम मुझे ऐसा बोले, अरे एहसान किस पर एहसान कर रहे हो अल्लाह के बंदो, रोजा तो ब्रेक है, वो ब्रेक आपका फेल हो गया इतने जज्बात में तेज में आकर के, इसलिए ऐसा नहीं करना है, ऐसी हरकत नहीं करनी है, अल्लाह से तौबा करो। और जो नाराज है आपसे, ऐसे लोगों को राजी करने की कोशिश करो, राजी करने की कोशिश करो, उसके करीब जाओ, करीब करो, मिलो, मिलाओ, लोगों के दिलों को मायल करो। अगर वो सामने वाला तुम्हारे लिए नरम नहीं हो रहा है तो आप उनके लिए नरम हो जाएं। अगर आपको सलाम फला नहीं करता है, आप उनको सलाम करें, छोटा हो जाएगा। बहुत सारे लोग शान शान, भाई शान शान तो सब अल्लाह के लिए है कि नहीं, शान में लोगों की जान भी चली गई, कितने ऐसे हैं शान में लोगों की जान भी चली गई मेरे भाइयों। इसलिए अल्लाह तबारक व तआला के दीन में बड़ा वसी कल्बी आपके अंदर पैदा करनी है, दिल आपको बड़ा करना पड़ेगा, तब अल्लाह रब्बुल आलमीन इतनी बड़ी रहमतें नाजिल फरमाई हैं उसके लिए आप कितना बड़ा हकदार बनेंगे। और याद रखिएगा, दो चीजों की दुआ हर हमेशा करते रहना चाहिए, कम से कम दुआएं तो बहुत सारी हैं लेकिन दो चीजों की दुआएं हर हमेशा करते रहना चाहिए। क्या? कि अल्लाह तबारक व तआला तो हमें जन्नतुल फिरदौस में जगह नसीब अता फरमाना, एक तो ये दुआ करते रहो, ए अल्लाह तू हमें जन्नतुल फिरदौस में जगह नसीब अता फरमा, अपने लिए, माँ बाप के लिए, सबके लिए दुआ करो। और दूसरी दुआ क्या है कि ए अल्लाह तू हमें भी और हमारे माँ बाप को, हमारे भाइयों को, हमारे दोस्त अहबाब को, हमारे नाना नानी, दादा दादी, लकड़ दादा, सकड़ सबके लिए करो ना जी, पैसे लग रहा कुछ नहीं, सबके लिए दुआ करो, अल्लाह उन तमाम के तमाम लोगों को जहन्नम की आग से बचा ले, ये दुआ करो। कितने सारे लोग हैं, अगर मैं पूछूं कभी आप अपने दादा दादी के लिए दुआ किए, नाना नानी के लिए खूब दुआ करते हो, अल्लाह नाना को माफ़ कर दे, नानी को माफ़ कर दे, क्यों? उनकी तरफ से आस्ती मिली ना, हस्ती मिली ना जी, घर मिला है, लैंड मिली, दुआ करेंगे नाना नानी के लिए। लोग भी बोलते हैं, नहीं नहीं मेरे बच्चे नाना नानी से बहुत मोहब्बत करते हैं, तो दादा दादी कहाँ चले गए हैं? अरे जिसका बेटा है तुम, वो भी तो किसी का बेटा है ना, तो भूल जाते यहाँ पर जी। इसलिए लोग आस्ती में बहुत फंसते हुए देखते हैं जल्दी से, लिहाजा मेरे भाइयों मिले ना मिले, अल्लाह की तरफ से मिलेगा, आप दादा दादी नाना नानी सबके लिए दुआ करें, अल्हम्दुलिल्लाह। आप हाथ उठा करके दुआ कीजिए, नाम ले ले करके दुआ कीजिए, जैसा कि मैंने इसे पहले बताया था। तो मेरे भाइयों अपने तौबा में से या अपनी दुआ में से या इसी तरीके से जहन्नम की आग से बचने के लिए अपने लिए और सारे लोगों के लिए उसे मेंशन कीजिए जी। और अल्लाह के वास्ते ये तहिया कर लो कि हम पूरे रमज़ान किसी से छेड़खानी नहीं करेंगे। रमज़ान तो ऐसा होता है, अल्लाह रब्बुल आलमीन ने रमज़ान महीने की कितनी सारी बरकत, उसमें लोग लड़ते लड़ते खाने की जगह पे, अफ्तार की जगह पे और पता नहीं कैसी कैसी जगह पे, तेरी मेरी मेरा चलना तेरा नहीं, इसी में पूरे रमज़ान की जो बरकतें होती हैं सबको बिल्कुल कचरा बना के रख देते। इससे दुआ करनी चाहिए कि अल्लाह हम किसी लड़ाई झगड़े में ना जाएंगे, हाँ जितना हो सके हम खर्च करेंगे, अफ्तारी के लिए आप तैयार हो जाइए, अफ्तारी अल्लाहु अकबर, अफ्तारी के लिए आप तैयार करें, लोगों के लिए, बंदों के लिए, भाइयों के लिए, दिल जितना है आपका माल आप लुटाइए, आप लुटाएंगे तो अल्लाह और खोलेगा, आप
एक खर्च करेंगे अल्लाह कई देगा, आप टाइट करेंगे तो अल्लाह लॉक ही कर देगा। इसलिए अल्लाह के नबी ने फरमाया है, तुम अपने भाइयों की मदद पे लगे रहोगे तो अल्लाह तुम्हारी मदद पर लगा रहेगा। अल्लाह अकबर, कितना लिंक है, देखिए कितना लिंक है इसमें। अगर कल अल्लाह पूछ ले किसी के पास खजूर नहीं, अरे भाई उसके पास खजूर नहीं थी इफ्तार करने के लिए, तुम दिए उसको? मैं तो कहता हूं लोगों को, अपने शेड्यूल में से ये दिमाग में रखिए, 10 खानदान को, यानी 10 खानदान मीन्स 10 ऐसे गरीब घर को आप चुन लीजिए, जाके पूछिए पूरा रमजान का खर्चा इंशाल्लाह चावल दाल तेल मसाला 100 एंड 100 पूरे रमजान 30 दिन का मेरा खर्चा रहेगा, मेरे तरफ से कबूल कीजिए और आप लोग खाइए, उससे हमें भी उसका अजर मिलेगा। अल्हम्दुलिल्लाह, चुनिए जाके 10 ऐसे घर हैं अफराद जिस घर में 2 रोजे रखने वाले होते हैं, 3-4 लोग होते हैं, तो अल्हम्दुलिल्लाह आप ऐसे 10 घरों को चुन लेंगे तो मुमकिन है आप कितने कितने रोजों का हकदार बन जाएंगे। अल्लाहु अकबर। लेकिन ऐसा होता बहुत कम है। क्यों ऐसा होता है? लोग इन चीजों की तरफ तवज्जो नहीं देते। 10 नहीं भाई, आपके पास 2 ही ताकत है, जाके बोलिए अल्हम्दुलिल्लाह आपको क्या क्या चाहिए, रमजान के चांद दिखने से पहले मैं पूरा किट आपको दे दूंगा, आप पूरे रमजान आराम से खाइए, और अगर बीच में जरूरत पड़े तो मुझे बोलो। अल्हम्दुलिल्लाह नरमी के साथ, वो जितने लोग रोजा रखेंगे उसके रोजे का सवाब मिलेगा और आप चूके दे रहे हैं आपको भी मिलेगा। इन्फाक फी सबीलिल्लाह, अल्लाहु अकबर। ये सिस्टम पैदा करो मेरे भाइयों, लोगों के पास जाइए, आप उसके हालात से वाकफियत हासिल कीजिए और अपना पूरा किट उस बंदे को दो, अल्हम्दुलिल्लाह उसका अजर सवाब आपको मिलेगा। जी मस्जिद के अंदर भी कितने सारे ऐसे गोरबा मसाकीन, और हमारी मस्जिद में तो बहुत सारे बच्चे भी होते हैं, कुलीलन के मस्जिद में तो माशाल्लाह बहुत सारे बच्चे होते हैं। ऐसी जगहों पर लोगों को चाहिए कि इंतज़ाम करें, खजूर की शक्ल में, शरबत की शक्ल में, मशरूबात की शक्ल में और दीगर चीज़ों की शक्ल में। अल्लाहु अकबर। अगर खाए तो ठीक, आधा खाए आधा फेंक जाए परवाह नहीं, लेकिन आप जिस नियत से लाके दिए हैं वो नियत आपके उसी वक्त कबूल कर लेता है अल्लाह ताला। क्या समझते हैं आप? आप देखिए मदीना के अंदर देखिए, अल्लाहु अकबर, लोगों को क्या करते हैं, आने वालों को पकड़ते हैं कांधे पे हाथ रख करके, कांधे पे, है ना, मेहमान के तौर पर, वो तो अरबी में बोलते रहते हैं, बंदों को समझ में नहीं आता लेकिन फिर भी प्यार मोहब्बत से ले जा करके बैठाते हैं, अपने हाथ से किट पकड़ाते हैं। ऐसे यहाँ पर क्या है, दादागिरी अदाकारी दबंगगिरी ये सब इस्लाम में नहीं चलता। अगर आप ऐसा करते हैं तो खर्चा करने के बाद भी उसके ऊपर सवाब की नीयत नहीं रखना, नहीं मिलेगा ऐसे। इसलिए मेरे दोस्तों मेरे भाइयों, ये पूरा प्लान पूरा शेड्यूल डालो, कुल बिफ़ज़लिल्लाह व बिरहमतिही फबिज़ालिका फलयफ़रह हुवा खैरुम मिम्मा यजमाउन। अल्लाह, ये तो अल्लाह की फजल उसकी रहमतें हैं जो अल्लाह रब्बुल आलमीन ने बंदों के लिए अता कर दिया, इकट्ठा कर दिया। ले लो मेरे भाइयों, जमा हो जाओ। नौजवानों याद रखो, आमद रमजान का बेहतर तौर से आप उसकी इस्तकबाल करो, बेहतर तौर से प्लान डाल लो हर मामले में। आपको मालूम होगा, नाम में भूल गया, इससे पहले एक तकरीर में, एक या दो तकरीर में उनका नाम भी मेंशन किया था, ऑस्ट्रेलिया के एक आदमी था, कम उम्र में अरबपति बन गए थे, किसी को नाम याद है? वो ऑस्ट्रेलिया का था जी, पढ़ने वाले आप लोगों को मालूम नहीं? अब इतना भी नहीं याद रखेंगे तो सारा मौली साहब याद रखेगा? इंतकाल हो गए हैं, अली बनात, माशाल्लाह तबारकल्लाह। तो वहाँ पर वो बड़े अरबपति हो गए थे कम उम्र में। अब कम उम्र में बड़े आदमी हो जाते तो पता है आपको संभालना मुश्किल होता है। तो बेचारे को देखो, अल्लाह की जानिब से अल्लाह की मर्जी क्या थी नहीं मालूम, उसको कैंसर की बीमारी आ गई, और कैंसर की बीमारी आ जाने की वजह से डॉक्टरों ने डिसाइड कर दिया कि आप 1 साल के अंदर का मेहमान हैं। वो सारा का सारा माल, वो क्या सोचा, अब तो मर ही जाऊंगा, माल रख कर क्या करूँगा, कितने सारे वीडियोज़ और कितने सारे ऑडियोज और कितने सारे इसी तरीके से स्टेटमेंट पढ़ने को मिला,
सारा का सारा माल गरीबों में और दूर दूर दूसरे दूसरे कंट्री में चले जा जाकर के क्या हुआ, लोगों को, यतीमों को, बेवाओं को, ऐसे सारे लोगों में तकसीम कर दिया। आखिर में क्या हुआ, इतना ज्यादा वो हो गया कि लोग वो खर्चा करने लगे, तो भाई मेरे तरफ से आप कुछ खर्चा कर दो, ऐसा सारा माल। शायद कहने का मकसद ये है, शायद अगर वो माल रख करके मर जाते थे तो उनका नाम लेने वाला कोई नहीं रहता था, लेकिन बीमारी आने की वजह से जो माल उसने खर्च कर दिया, पूरी दुनिया के मिंबर से ये दुआएं मिली कि अली बनात को अल्लाह तबारक व तआला माफ फरमा दे और अल्लाह रब्बुल आलमीन उनको अच्छा रखे, सारे इमामों की तरफ से दुआएं मिली। तो मेरे भाइयों, कभी कभी क्या होता है, रखे रखे रख जाता है इंसान, चले जाता है। लिहाजा आप ऐसे रमजान के महीने में अपने शेड्यूल में रखो, मांगते हैं उनको भी दो, जो नहीं मांगते हैं उनको भी दो। अल्लाह के बंदे, जो नहीं मांगते और उनको आप अगर दे दिए ना, तो जिंदगी भर आपको सलाम करता रहेगा, कम से कम सलाम तो करता रहेगा। कभी इसका देखो आप, किसी को दे करके, किसी एक फकीर, अब यहां मस्जिद में देखो, मस्जिद के सामने जो लोग बैठे रहते हैं ना, सारे लोगों से वो उम्मीद नहीं रखते हैं, लेकिन जो हर जुमा देते हैं ना, वो आदमी के बाहर गए तक वो इंतजार करते रहते, झांक झांक के देखते रहते, वो बाहर आए नहीं आए, क्यों, उसके दिल में है वो बेचारा कुछ ना कुछ हमें दे रहा है और देगा। आप क्यों नहीं वो खाना पूर कर सकते हैं? अल्लाह ने अगर कोई 10 रुपये खर्चा करता है, आप 2 रुपये खर्चा करो, अल्लाह ताला आपके 2 ही रुपये पर आपको उसकी बदौलत, उसके एवज में अल्लाह रब्बुल आलमीन नवाजेगा आपको। तो मेरा कहना क्या है, कुल मिलाकर के ये सारा प्लान डालिए, आप पूरे प्लान डालिए, यहां तक के मस्जिद के अंदर भी उसकी अखराजात में आपका हाथ होना चाहिए। ऐसा नहीं कि पूरे बाहर बाहर सब बांट दिए, तकसीम कर दिए और मस्जिद को छोड़ दिए, नहीं, क्योंकि ये मेन और बुनियादी पॉइंट है, मरकजी पॉइंट है। आप यहां से खर्चा करें, अल्हम्दुलिल्लाह पूछें, सवाल करें आप एक एक चीज के बारे में, नमाज के बारे में, रोजे के बारे में और उसकी बुनियादी चीजों के बारे में। आप अपने अपने आलिमों से, अहले जिक्र से सवाल करें किसी चीज के बारे में, कशमकश में नहीं, डाउट में नहीं, तजज्जुब में ना रहें, बिल्कुल ओपन होकर के पूरे रमजान की तैयारी करें। आप ऐसा करेंगे तो अल्लाह आपको हर टेंशन, डिप्रेशन और तमाम उलझनों से, लड़ाई झगड़े और घर के हालात सब अल्लाह रब्बुल आलमीन सुधार देगा, सुधार देगा। जब अल्लाह इतनी बरकतों को दुनिया में नादिल फरमा रहा है, तो आपके घर को दूर, परेशानी को दूर नहीं करेगा, आपके जिस्म के परेशानी को दूर नहीं करेगा। वरना आज ही से अब सोच में आए, रमजान आ रहा है, क्या करूं क्या करूं, अल्लज़ी यवस्विसु फी सुदूरिन नास, क्या करेगा, आप अभी से शुरू कर दिए तो शैतान क्या करेगा, आपके दिल में वसवसा डालेगा, अरे तुम रोजा रखोगे, ऑलरेडी पहले से बीपी है, शुगर है, मर गए तो, गिर गए तो कौन देखते, देखने वाला कोई नहीं, टैबलेट लाने वाला, अभी से ऐसा कर दिए समझो, सब शुगर है 300 बढ़ के रहते, बीपी है 600 तक चले जाते, और दीगर चीजें हैं और बढ़ जाते, अभी से रमजान आने से पहले पहले परेशान कि अल्लाह एक महीना कैसे गुजरेगा, मैं कैसे बाहर जाऊं, देखते देखते अब लोग कुछ भी समझे, मैं पान खाता फिरूं, बाहर जाता रहूं, गाली गुलूच करता रहूं, तेरी मेरी करता रहूं, ऐसी तैसी करता रहूं, ऐसे लोगों को कभी भी तौफीक नहीं मिलेगी। याद रखिएगा, ऐसे लोगों को कभी तौफीक नहीं मिलती। अल्लाह तबारक व तआला ने, पता आपको, सही बुखारी की रिवायत है कि शैतान को लॉक कर देता है, किसके लिए, ताकि मेरे मोमिन बंदों को डिस्टर्ब ना करे, मेरे मोमिन बंदों को डिस्टर्ब ना करे, इसलिए लॉक कर देता है और ये बंदे आजाद हो जाते हैं। इसलिए हमें और आपको चाहिए कि इन चीजों के ऊपर गौर करें, अपने बच्चों को इसकी तालीम दें, तरबियत दें, अपने आप को ट्रेंड करें। अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह, अगर ऐसा करेंगे तो अल्लाह तबारक व ताला जरूर ब जरूर रमजान के बरकतें, सआदतें, रहमतें, इनामात, उसकी फयूज, सारी चीजों से लबालब आपके दामन को और आपके ईमान को अल्लाह ताला भर देगा। अब और क्या चाहते हैं? अल्लाह रब्बुल आलमीन अगर दुनिया में सुख रखे और आखिरत में जन्नत दे दे, तो इससे बड़ी बात क्या हो सकती है जी, हैं, इससे बड़ी बात क्या हो सकती है। इसलिए ये चंद बुनियादी बातें थी। अब तो पूरे एक महीने के सफ़र है,
मुख्तलिफ बातें आती रहेंगी माशाल्लाह, मुख्तलिफ बातें आती रहेंगी कुरान और सुन्नत की रोशनी में, तो वो सुनते रहेंगे। अब अभी ही सब सुन लिए तो बाद में फिर किरकिरा पड़ जाएगा, समझ रहे हैं? इसलिए थोड़े कुछ पेंडिंग रखें और स्टेप बाय स्टेप, एक मंजिल बाय मंजिल चलते रहेंगे, आप साथ देते रहेंगे तो कारवां बनता रहेगा। अगर आप सो गए तो कितना भी मिंबर रसूल से चिल्लाए कुछ फायदा नहीं, सिवाय दीवार को सुना लेने की और कोई फायदा नहीं। इसलिए मेरे भाइयों, सुनो कम अमल ज्यादा करो, सुनो कम उसको अपने अंदर इस्तेमाल में ज्यादा लाओ, सुनो कम इसी तरीके से उसको होश में ला लो, जोश में मत जाओ। बहुत सारे लोग रमज़ान में भी जोश में चले जाते हैं और गाली गलौज पर उतर आते हैं। मैं तमाम नौजवानों से, भाइयों से और दोस्त अहबाब से, ख्वातीन से, सब से ये कहूँगा कि आप रमज़ान के मुबारक महीने में अपने हाथ पर ऐसा कर लें, कैसा? लकवा फालिश समझते ना, फालिश जब मार देता ना, फालिश मार देते तो क्या होता, हाथ पैर नहीं उठता है। आप यूं समझो कि पूरा रमज़ान हमारे हाथ पैर में लकवा मार दिया है। हम किसी के लपड़ झपड़ नहीं करेंगे, ऐसी वैसी नहीं करेंगे, बदगुमानी, तजस्सुस, सियासत, ये सब गलत है मेरे भाइयों, ऐसा नहीं करना है, अकारत हो जाते, आमाल बर्बाद हो जाते। इसलिए आइए हम कुल मिला करके, हम सिर जोड़ करके ये तहिया करें कि अल्लाह जो भी बातें चीदा चीदा बताई गई हैं, अल्लाह ताला उन तमाम के ऊपर गौर और तदब्बुर के साथ साथ उसको अपने दिल के खाने में बैठाने की तौफीक नसीब अता फरमा। अल्लाह तबारक व ताला हमारे भाइयों में से जो बीमार हैं, परेशान हाल हैं, घरेलू हालात से, कारोबारी हालात से, तिजारती तौर पर, इल्मी तौर पर और इसी तरीके से और दिगर चीज़ों पर, अल्लाह सबको रब्बुल आलमीन हर एक की टेंशन को फ्री फरमा दे, दूर फरमा दे। और बिलखसूस अभी ही हमारे एक दोस्त ने बताया कि एक आदमी है असलम नाम का, फिजन जिम चलाते थे यहाँ, कौन सा बोलते हैं उसको, रोड विद्यानगर कॉलोनी में। देखिए पहलवान भी बीमार हो जाते हैं और झांकनी में आ जाते हैं, जिम चलाते थे, आज वो झांकनी के आलम में। दुआ करें कि अल्लाह ताला उनके सेहत में तंदुरुस्ती और तवानाई अता फरमाए और हर किस्म की बीमारी से शिफाए कामिला आजला अता फरमाए। अल्लाह और उनकी बाल बच्चों को सब्र जमील की तौफीक अता फरमाए। कल भी मेरे पास एक फ़ोन आया, एक लेडी हैं बेचारे, पूरा सिर पक गया है, अल्लाह अकबर, पूरा सिर पक करके, गर्दन पूरे जिस्म फूल करके, कम उम्र की, सिर्फ दो ही बच्चे हैं, कम उम्र की बच्ची, वो पूरा जिस्म उनके भी कैंसर अटैक होकर के पूरा जिस्म फिरा नहीं पा रहे हैं। अल्लाह अकबर, जो वहाँ पर रह करके जो डील करते हैं ना, उसको समझ में आता। कई लोगों को देखा मैं, तो मैं उनके लिए भी दुआ करता हूँ कि अल्लाह ताला उन्हें भी शिफाए कामिला आजला अता फरमाए। और जो भी हमारे दोस्त अहबाब, हमारे भाई बहन यहाँ पर मौजूद हैं, अल्लाह उनके माँ बाप को, उनके भाई बहन को और हम सब को, और जो गुजर गए उन लोगों को, तमाम लोगों को अल्लाह तबारक व ताला अमन व आश्ती नसीब अता फरमा। वाकुल कौली हादा वस्तगफिरुल्लाह ली व लकुम व लिसाइरिल मुस्लिमीन व आखिर दुआना अलहम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। बारकल्लाहु लना व लकुम फिल कुरान अज़ीम व नफ़अना व इय्याकुम बिल आयाति व ज़िक्रिल हकीम इन्नहू तआला जव्वादुन करीम व लकुम रऊफुर रहीम। الحمد لله رب العالمين وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد عباد الله رحمكم الله إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجيب لكم ولذكر الله تعالى أكبر والله يعلم ما تصنعون।